नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर हैसलैब HSL से आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि सर्दियों के दौरान ठंड, सर्दी, खांसी और बुखार जैसी विभिन्न बीमारियों में बढ़ोतरी होती है। ये मुख्य रूप से वायरस के बढ़ते प्रसार के कारण होता है। जुकाम एक संक्रामक बीमारी है जो बहुत जल्दी बढ़ती है। ये बीमारी बहती नाक, बुखार, सूखी या गीली खांसी अपने साथ लाती है, जो श्वसन तंत्र पर अचानक हमला करता है। इसके कारण नाक बहना, छींकना, थकान, तीव्र बुखार, ठंड लगना, नाक जाम और खांसी जैसी बीमारियों में तेजी होती है, जिसके कारण गले में खराश, खांसी, बुखार, शरीर में दर्द और सिर दर्द जैसी शिकायतें होती हैं। अब सवाल यह है कि सर्दी, खांसी और बुखार से बचाव के लिए हमें क्या करना चाहिए। इसका उपाय हम आपको हैसलैब द्वारा निर्मित कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन द्वारा बताते हैं, जिनसे सर्दी, जुकाम, इन्फ्लुएंजा, छींके आना, कंजेशन, साइनसाइटिस, बुखार, शरीर में दर्द का इलाज और बचाव दोनों संभव है। टैबलेट कोल्ड रिड्यूस। इस दवा को होम्योपैथिक का एक वरदान समझ सकते हैं, जो बिना किसी साइड इफेक्ट्स के इन सभी बीमारियों से निजात दिलाती है। हैसलैब कोल्ड रिड्यूस में होम्योपैथिक मेडिसिन एलियम सेपा, काली ब्राइकोमिकम, लूफा ओपर्क्युलाटा और जिंक ऑक्सीडेटम जैसी बेहतरीन दवाएं मिलाई गई हैं, जिससे रोगी को तत्काल आराम मिलता है और शरीर में प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। टैबलेट कोल्ड रिड्यूस डोसेस 2 टैबलेट दिन में 3 बार और बच्चों को 1 टैबलेट दिन में 3 बार दिया जाता है। विकट स्थिति में हर 2 घंटे में या जैसे चिकित्सक द्वारा निर्धारित किया गया हो। ड्रॉक्स 1 को एकोनाइट, ब्रायोनिया, यूफ्रेशिया, कोरेलियम एंड स्पॉन्जिया के मिश्रण से बनाया गया है, जिनके द्वारा नाक बहना, छींकना, थकान, तीव्र बुखार, ठंड लगना, नाक जाम, गले में खराश, खांसी, बुखार, शरीर में दर्द, इन्फ्लुएंजा, कंजेशन, साइनसाइटिस, बुखार का उच्चतम और संपूर्ण इलाज संभव है। इसकी डोजेस 5 से 10 बूंद दिन में 3 से 4 बार, विकट स्थिति में हर 2 घंटे पर या जैसा चिकित्सक द्वारा निर्धारित किया गया हो। तो चलिए दोस्तों, मैं डॉक्टर हैसलैब HSL की तरफ से आप सभी से विदा लेता हूं। हम उम्मीद करते हैं आप सभी को हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। बहुत जल्दी हम आपकी अन्य समस्या, उसका उपचार एवं उससे बचाव के साथ एक नया वीडियो लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, अलविदा एंड गुड बाय।